हाँ ये ऑफ कोर्स मैं झट से पहुंच रहा हूँ। या ओके बाय। सुनो, फ्लाइट टिकट्स बुक करनी है। ऐप है ना, झट से कर लूंगा। और बिजली का बिल? वो भी झट से कर लूंगा। और आपकी खांसी? अरे बाबा वो भी मैं झट से ठीक कर लूंगा। कुछ चीजें झट से नहीं, जड़ से करनी चाहिए। सही कहा था बाबा आपने, कुछ चीजें झट से नहीं जड़ से करनी चाहिए। 75 सालों से मेडिसिन होम्योपैथी की जड़ से जुड़ी है। मेडिसिन में विश्वास की एक मजबूत जड़ है। 75 years of trusted homeopathy.